अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम आपको भैंसों का चारा दिखाएंगे कि कैसे काटते हैं। इसको बरसीन बोलते हैं जी। ये बरसीन भैंसों के चारे के लिए इस्तेमाल होता है। गाय भैंस बकरी इस तरह के जानवर जो है इसको खाते हैं। हम आपको अभी दिखाएंगे कि इसको काटते कैसे हैं। काटने के लिए चलिए अब इस्तेमाल अगर घर में इस्तेमाल करते थे अगर हम जो है उससे भी फास्ट चीज़ें निकल आएंगी। अभी हम आपको काट के दिखाएंगे इसको कैसे काटते हैं। ये देखिए, ये सारे फंस गए हैं। दातर ना बाबा सहूलत होगी। हाँ दोबारा मारना पैंदा ना। हाँ कोई बड़ी रकम इकट्ठे करी दे कोई सीधा होंदा वो इंजी सीधा ही आहो खान ही नहीं दिया। यार हां के नाम हमने जा काम कर दिया। कट्टे ਨੂੰ 10000 ਮੁਨਾਫੇ ਤੇ ਵੇਚਣਾ ਵੇਚ ਜਾਣਾ ਵੇਚਣ ਨਾ ਮਾਲਾ ਪਤਾ ਪਈ ਦੋਗਰਾ ਵੇਚਣ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਸੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। अरे टी और खुला फिर कड़ी जाएंगे मत दूध भी ठीक ठाक चलो अभी दूध भी नहीं छोड़ा अभी दूध थोड़ा ये ला